आवाज़ आ रही स्पीकर की? ठीक है, हो गया। ठीक है, ज़रा दिखा दो, ये लाइव चल रहा है, देखो सब स्टूडेंट बैठे हुए हैं, ज़रा दिखाओ। बैठे हुए हैं सारे लोग, दिखाओ। देखो यहाँ पे सारे स्टूडेंट बैठे हुए हैं, ठीक है, इनके सामने ये चल रहा है, कोई ऐसा मामला नहीं है। ठीक है, सारा का सारा आपने देखा है क्या है, ये स्पीकर क्या है, सही से वर्क कर रहा है। तो यही कारण था कि सब कुछ होने के बाद भी क्या है। हेलो दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट और ख़ास रहेगा। ये हमारे हाथ में जो फ़ोन है ये है रेडमी का 10A। कोई सा भी फ़ोन हुआ, मीडियाटेक का ऑल फ़ोन, कोई से भी फ़ोन हुआ मीडियाटेक का, मीडियाटेक CPU वाला, इसमें क्या प्रॉब्लम है ये सारी बात बताएंगे विनोद हमारे स्टूडेंट हैं, ठीक है। और विनोद का ये कहना है ये फ़ोन ये लेके गए थे टेक्नीशियन के पास, डेड कंडीशन में आया होगा इनकी शॉप पे। टेक्नीशियन ने ऑन तो कर दिया, लेकिन इसका क्या है, रिंगर स्पीकर कुछ भी वर्क नहीं कर रहा है। ठीक है, अभी क्या है, अभी कंडीशन क्या है, कंडीशन ये है कि ये दोबारा से टेक्नीशियन के पास लेके गए, इसने ऑन किया, उसने क्या है, इसका ऑडियो IC, उसकी पावर IC, ये सब कुछ रिप्लेस कर दिया है। विनोद यही बताया आपने हमें, ठीक है। अभी कंडीशन क्या है, आप देखिए यहाँ पे क्या है, ये देखिए, ये बिल्कुल भी क्या है, कोई भी इसमें साउंड नहीं आ रहा है, कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। ठीक है, टेक्नीशियन का ये कहना है भाई, जैसे ये खुद भी एक टेक्नीशियन है, शॉप चलाते हैं, ठीक है, यहाँ पे अपने यहाँ पे काम सीखते हैं IC लेवल का। तो क्या कहा था टेक्नीशियन ने आपसे कि मैंने ये काम कर दिया इसमें क्या नाम है, ऑडियो IC चेंज कर दी है, पावर IC चेंज कर दी, लेकिन वो रिंगर नहीं बज रहा है। रिंगर नहीं बज रहा है, वोल्टेज भी सारे ओके बताए जा रहे हैं। बहरहाल हम तो अपने हिसाब से टेस्टिंग करेंगे। तो कोई भी फ़ोन आपके पास में आता है इसमें ऑडियो की प्रॉब्लम है, चाहे वो कोई सा भी फ़ोन है, 9A है, 10A है, 10C है, A1 है, कोई सा भी मॉडल है मीडियाटेक CPU वाला, ठीक है, वो पूरा एक्सप्लेन करके बताएंगे और इसको बनाएंगे कि आखिरकार इसमें ऐसा क्या फॉल्ट है कि पावर IC भी चेंज कर दी गई, इसमें आपकी जो है वो ऑडियो IC भी चेंज कर दी गई, और उसके बाद भी क्या है, स्पीकर रिंगर कुछ भी वर्क नहीं कर रहा है। ठीक है, तो बहुत नॉलेजेबल वीडियो रहेगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहेंगे कि अगर आप भी एडवांस मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स करना चाहते हैं तो अभी हमसे कांटेक्ट कीजिएगा। न्यू बैच स्टार्ट होने वाला है, बस कुछ ही दिन बाकी हैं, 1 तारीख से स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो बनारस इंडिया का नंबर 1 इंस्टीट्यूट है जो आपको 100 में से 100% सिखाने की गारंटी देता है और वादा करता है कि ना तो चलिए अब स्टेप बाय स्टेप इसमें पूरी फॉल्ट फाइंडिंग करते हैं, सारी चीज़ों को चेक करते हैं। कोई भी फ़ोन आपके पास में आता है ऑडियो से रिलेटिव तो 100% आप क्या आसानी से उसको बना सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं फ़ोन में लगा हुआ स्पीकर सही है कि नहीं है। अब नीचे स्पीकर पर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, यहीं से हम चेक कर लेंगे। कैसे चेक करेंगे, मल्टीमीटर को लगा दीजिए कंटिन्यूटी पे, और ये जो 2 कॉइलें लगी हुई आपको नज़र आ रही है, इसकी क्या है, ऑडियो IC है ये वाली, ठीक है, और ये इसकी पावर है, इसके अंदर कोडेक रहती है। कोडेक ऑडियो सेक्शन की मेन IC होती है जो कि एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में कन्वर्ट करने का काम करती है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ये 2 कॉइलें हैं, तो यहाँ पे हम प्रॉब लगाते हैं, तो देखिए बीप मिल रहा है, बीप के साथ में 10-11 GR भी मिल रहा है, समझ रहे हैं, बीप के साथ में। इसका मतलब हमारा स्पीकर एकदम से सही है, स्पीकर हमारा सही है। हम इन्हीं कॉइलों से चेक कर सकते हैं, क्यों, क्योंकि कॉइलों से जो लाइनें जा रही हैं वो स्पीकर में कनेक्ट हैं। बात समझ में आ रही है, तो हम यहीं से चेक कर सकते हैं, यानी हमारा स्पीकर एकदम से सही है। तो पहली बात तो हो गई। दूसरी बात क्या है, हम GR चेक करेंगे, इन दोनों ही लाइनों पर GR मिलना चाहिए हमारे स्पीकर पॉजिटिव और नेगेटिव पे। तो देखिए यहाँ पे हमें मिल रहा है 500 के समथिंग GR, ठीक है, तो एकदम गुड GR है, 350 प्लस में मिलना चाहिए, और नॉर्मली तौर पर इन दोनों ही लाइनों पर वही 500-600 के समथिंग की GR मिलता है। तो अभी आगे दूसरी वाली जो लाइन है हमारी, उस पर भी चेक कर लेते हैं, और यहाँ भी देखो तकरीबन 500 के समथिंग की GR यहाँ मिल रहा है। ठीक है, क्योंकि एकदम गुड GR है, दोनों लाइनों पे बराबर GR है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ कोई समस्या नहीं है GR में। ठीक है, अभी आगे क्या है, हम चेक कर लेते हैं इस ऑडियो PA के जो इनपुट वोल्टेज है, यानी VS YS, उसको 1 मिनट के लिए यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं। तो ऑडियो PA हमारी ये है, ठीक है, और इसका इनपुट में जो GR होना चाहिए इसका, तो यहाँ पे क्या है, हम चेक करते हैं थोड़ा सा। अच्छा, कोड तो कॉपी होगा नहीं, तो यहाँ पे क्या है, हम हार्डवेयर सॉल्यूशन का इस्तेमाल करेंगे थोड़ा सा। तो ऑडियो PA में जो इनपुट वोल्टेज जा रहा है यहाँ पे देखें, तो ये हमारा VS YS वोल्टेज है, यानी इस वाले कंपोनेंट पे और इस कैपेसिटर पे यहाँ पे सब में मिल जाएगा। ठीक है, तो चलो चेक कर लेते हैं ये
ये वोल्टेज हमें मिल पा रहा है कि नहीं मिल पा रहा है, ठीक है, वो GR मिल पा रहा है कि नहीं मिल पा रहा है, ठीक है। तो पहले GR चेक कर ले रहे हैं, GR ओके होगा, उम्मीद तो यही है। तो देखिए यहाँ पे GR हमारा ओके ही है, 350 के समथिंग GR मिल रहा है, तो कोई समस्या की बात नहीं है। कैपेसिटर पे यहाँ भी इतना ही मिल रहा है, यानी GR भी ओके है, ठीक है। अभी क्या करेंगे, अभी हम इसमें हॉट टेस्टिंग करेंगे। क्या करेंगे, हॉट टेस्टिंग, यानी कि फ़ोन को ऑन करेंगे और कुछ ना कुछ प्ले करेंगे, ऑडियो वीडियो रिंगटोन कुछ भी प्ले करेंगे, ठीक है। प्ले करने के बाद ही देखो ऑडियो सेक्शन के सारे वोल्टेज प्ले करने के बाद ही बनते हैं, ठीक है। एक VSY जो इनपुट वोल्टेज है, सिर्फ वो क्या है पहले ही चला जाएगा फ़ोन के ऑन होते ही, या फिर ऑफ में भी चला जाएगा, क्योंकि VSYS तो ऑलवेज ऑनलाइन है, वो अपने आप चला जाता है, ठीक है। इसको हम कॉलकम वगैरह में VPH कहते हैं, ठीक है। तो अभी ये क्या है, फ़ोन ऑन हो रहा है, ठीक है, और इसको ऑन होने देते हैं और फिर क्या है प्ले करके देखते हैं, ऑडियो वीडियो कुछ भी रिंगटोन वगैरह प्ले करके, और इसके वोल्टेज चेक करते हैं। अब कौन सी लाइन पे कितना वोल्टेज मिलना चाहिए, CPU की लाइन पे कितना वोल्टेज मिलना चाहिए, कौन कौन से सिग्नल ज़रूरी हैं, वो सारी चीज़ें क्या है मीडियाटेक के फ़ोन में। देखिए कॉलकम और मीडियाटेक में थोड़ा सा डिफरेंट मिलेगा आपको सेक्शन, ठीक है, थोड़ा सा चेंज मिलेगा हल्का सा, लेकिन मीडियाटेक के क्योंकि ये फ़ोन है तो ऑल मीडियाटेक के लिए हम ये सोल्यूशन क्या है यहाँ पे दे रहे हैं। और हम जो रिपेयर करते हैं तो एकदम लाइव रिपेयर करते हैं, हमारे स्टूडेंट यहीं बैठे रहते हैं, ठीक है। आप देख भी सकते हैं कि स्टूडेंट हमारे क्या यहीं बैठे हुए हैं सब। तो अभी ये क्या है फ्री टाइम है, तो देखिए कुछ स्टूडेंट चाय वाय पीने के लिए टहलने के लिए गए हैं, क्योंकि सुबह से क्लास चलती है, थोड़ा टहलना भी ज़रूरी है, ठीक है। और बाकी के स्टूडेंट यहीं बैठे हुए हैं। अब इनका शौक़ है, ये जज्बा है कि ये हर सेकेंड जो कुछ ना कुछ सीखने की चाहत में यहाँ पे लगे रहते हैं, ठीक है। तो हमने क्या यहाँ पे एक रिंगटोन प्ले की है, देखिए, ठीक है। और अभी क्या है यहाँ पे हीटिंग महसूस हो रही है हमें, और हम चेक कर रहे हैं, ठीक है, वोल्टेज बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे क्या है ऑडियो PA के आउटपुट में हमें मिलना चाहिए, वो हम चेक करेंगे ऑडियो PA के आउटपुट में हमें मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है कुछ। तो यहाँ पे देखिए 2.7 वोल्ट यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है, जो कि हमें मिलना चाहिए। 2 वोल्ट से लेके और 3.5 वोल्ट के बीच में तकरीबन ये मिलता है, 1.8 से लेके, ठीक है। नॉर्मल तौर पे 2-2.5 वोल्ट तो मिलता ही मिलता है, ठीक है यहाँ पे। और दोनों ही लाइनों पर आप देखें, दोनों ही लाइनों पर, एक लाइन पे नहीं, दोनों ही लाइनों पर आपको यहाँ पे वोल्टेज मिल रहा है। देखिए यहाँ भी ओके वोल्टेज मिल रहा है, तो और इस वाली लाइन पे भी ओके वोल्टेज मिल रहा है, समझ रहे हैं। इसीलिए ये फॉल्ट बना नहीं, इसीलिए ये फॉल्ट बना नहीं। अब देखो अगर दोनों लाइनों पर वोल्टेज मिल रहा है, इसका साफ साफ सा ये मतलब है कि ऑडियो IC एकदम से ओके है। ऑडियो IC का काम है एम्पलीफायर करना, वोल्टेज को एम्पलीफायर करना, ठीक है, वो ये कर रही है, समझ रहे हैं। इसीलिए दोनों ही लाइनों पर हमें GR भी ओके मिल रहा था और वोल्टेज भी ओके मिल रहा है, समझ रहे हैं। तो ऑडियो IC का रिप्लेस करना ये बिल्कुल भी सही नहीं है, यानी IC हमारी एकदम से ओके है, ठीक है। कोई स्पीकर है तो डायरेक्टली आप स्पीकर दोनों वायरों पे लगा के डायरेक्टली स्पीकर लगा के भी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे अभी चूंकि स्पीकर वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है, ऑन कंडीशन में हमारा वोल्टेज क्या है निकल रहा है, जैसे कि आपने देखा हमने प्ले करके रखा हुआ है। तो अब आगे हम क्या चेक करें, डायरेक्टली IC चेंज करें? भाई IC तो हम चेंज करेंगे नहीं, क्योंकि हमने जैसे कि अगले टेक्नीशियन ने इसमें ऑडियो IC और पावर भी चेंज कर रखी है, तो कोई मतलब नहीं बनता है। और अगर वाकई ख़राब निकला तो चेंज भी कर सकते हैं। तो आगे देखेंगे, आगे हमें चेक क्या करना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ पे क्या है, ये 2 लाइनें आपको नज़र आ रही हैं यहाँ पे, ठीक है। ये दरअसल सिग्नल होता है लाइन आउट पॉजिटिव और नेगेटिव, बताना ज़रा 1.3। अब ठीक है, यहाँ पे 1.3। अब क्या है, यहाँ से तो हाई आएगा, लेकिन यहाँ पे लगे हुए रजिस्टर, ये रजिस्टर उसको लो कर देंगे, ठीक है, उसको रिक्वायरमेंट के हिसाब से आगे भेजेंगे, ठीक है। रजिस्टर से पहले हाई रहेगा, रजिस्टर के बाद लो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे DSO से आप सिग्नल भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सीरीज़ में कैपेसिटर इस्तेमाल हुआ है, वो सिग्नल के लिए इस्तेमाल हुआ है। तो यहाँ पर भी ओके है हमारा, ठीक है। यहाँ पर भी आप डायरेक्टली यहाँ 2 जो कंपोनेंट हैं यहाँ पे, ये इन दोनों पे डायरेक्ट स्पीकर लगा के भी आप चेक कर सकते हैं, डायरेक्टली स्पीकर लगा के भी आप चेक कर सकते हैं और अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ओडेक काम कर रही है कि नहीं कर रही है। क्योंकि ये जो PA होती है ना ऑडियो IC, इसका काम होता है एम्पलीफायर करने का। अभी क्या है, हम यहाँ पे क्या चेक करेंगे, एक चीज़ और चेक करेंगे, एक चीज़ और क्या, यहाँ पे स्कीमेटिक से चलेंगे थोड़ा सा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है जो बहुत ही ज़्यादा जो है ड्रॉप होती है, वो क्या है,
वो ये है कि देखिए यहाँ पे आपकी लाइन, ये जूम कर लेते थोड़ा सा, तो ये आपकी क्या है, ये तो आपकी 2 लाइनें कोडेक्स से आ जाएंगी, ठीक है। इन पे हमने वोल्टेज भी चेक किया और सिग्नल आएगा। इसके अलावा ये VPH आपकी यहाँ आ रही है। यहाँ देखिए ये लाइन ऑडियो PA CATRL यानी कंट्रोल, ये आती है आपकी CPU से। कहाँ से आती है? CPU से। ये कंट्रोल लाइन आपकी आती है CPU से, और इस लाइन पे मिलना चाहिए 1.8 वोल्टेज। और इस लाइन का वोल्टेज जब ड्रॉप हो जाता है तो फ़ोन में आप कुछ भी कर लीजिएगा, कुछ भी कर लीजिए, कितनी भी आईसियाँ चेंज कर लीजिए, आपका रिंगर काम नहीं करेगा, स्पीकर काम नहीं करेगा, ठीक है। तो क्या है, अभी हम इस लाइन पर भी 1.8 वोल्टेज चेक करेंगे, और अगर 1.8 वोल्टेज नहीं मिल रहा है तो आप इस वोल्टेज को बाईपास भी कर सकते हैं, यानी किसी दूसरी जगह से इस वोल्टेज को क्या है दे सकते हैं, ठीक है, जंपर करके दे सकते हैं। तो चलिए चेक कर लेते हैं। लाइन हमारी यहाँ पे कोई कंपोनेंट नहीं शो करा रहा है, ये तो स्मैटिक का सहारा लेना पड़ेगा हमें, ठीक है। तो लेआउट में आ जाते हैं और स्मैटिक से देखते हैं कि वाकई कोई कंपोनेंट लगा है या नहीं लगा है। ये ऑडियो आईसी आ गई हमारे सामने, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, ये है यहाँ पे 2 लाइनें हैं। इधर देखिए VS/YS, जो VS/YS इनपुट वोल्टेज है, ये आपका A3 और B3 नाम की 2 बॉलों पे इन हो रहा है इस आईसी के अंदर, ठीक है, इन होगा यहाँ पे। इसके बाद में यहाँ पे देखें तो यहाँ पर आपकी वही लाइन है GPIO SPK यानी स्पीकर, यानी इनेबल लाइन है, यानी वही यहाँ पे लिखा है SHDN यानी शटडाउन लाइन, समझ रहे हैं। तो ये लाइन क्या है, इनेबल लाइन है, और ये वही लाइन है, इस लाइन पे आपको मिलना चाहिए, यानी कंट्रोल की लाइन है, इस लाइन पे मिलना चाहिए आपको 1.8 वोल्टेज, और CPU उसको क्या है हैंडल करता है, समझ रहे हैं। अगर 1.8 इस लाइन पे नहीं मिलेगा तो सब कुछ सही होने के बाद भी आपके फ़ोन में स्पीकर काम नहीं करेगा। बात समझ में आ रही है, क्योंकि आईसी इनेबल नहीं होगी, ऑन नहीं होगी। अच्छा, यहाँ पे देखें आप 2 लाइनें और हैं, ये दोनों लाइनें आप आती हैं आपकी कोडेक्स से, जो हमने अभी चेक किए हैं। यहाँ पे ये दोनों जो हमने चेक किए थे, ये दोनों ये वाली लाइनें हैं, ठीक है। 2 कैपेसिटर और 2 रजिस्टर लगे हुए हैं यहाँ पे, एक सीरीज़ में कैपेसिटर लगा है ये वाला, ठीक है। हाँ, और यहाँ पे ग्राउंड है, ठीक है, और ऑडियो PA की एक ID लाइन है यहाँ पे कनेक्ट। इसके अलावा 2 लाइनें हमारी क्या आउटपुट में निकल रही हैं, जो कि हमारे स्पीकर पैड पे जाती हैं। स्पीकर आपकी ऑट पॉजिटिव और स्पीकर ऑट नेगेटिव, 2 लाइनें, दोनों पे हमने वोल्टेज भी चेक किया है, ठीक है। तो अभी क्या है, हम चेक करने वाले हैं इस लाइन पे, यानी कि इस लाइन के ऊपर 1.8 वोल्टेज होना चाहिए। अब ये है TP1701। अब ये कॉपी पेस्ट तो होगा नहीं, कॉपी तो हो जाएगा लेकिन पेस्ट भी हो जाएगा, लेकिन फॉरवर्ड नहीं होगा। देखिए ये फॉरवर्ड नहीं होगा, ठीक है। तो थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, हमें ढूंढना पड़ेगा ये कोड TP1701। देखिए मल्टीमीटर पे फिर से 1.7 आया, ठीक है। तो ये वोल्टेज ऑन कंडीशन में और वीडियो ऑडियो कुछ भी प्ले करके तभी मिलेगा, समझ रहे हैं, वरना नहीं मिलेगा। अगर ये वोल्टेज भी नहीं आता, समझ रहे हैं, तो हम किसी दूसरी जगह से जंपर कर देते, किसी भी एक्टिव वोल्टेज से क्या है यहाँ पर हम 1.8 का जंपर कर देंगे। समझ में आ रही है। तो बहुत ज़्यादा फॉल्ट आता है ऐसा भी, तो ये भी ओके है एकदम से, समझ रहे हैं। ये सारा का सारा ओके है, सबके सब ओके है। तो अभी क्या करना है, अभी दोनों ही लाइनों पर वोल्टेज निकल रहा है, ठीक है। तो अभी क्या है, हम यहाँ पे आई स्कैनिंग करेंगे, ठीक है, और यहाँ पे देखेंगे कि कुछ डैमेज तो नहीं है। यहाँ पे एक कंपोनेंट लग रहा है बोर्ड में, देखेंगे तो ये क्योंकि कोडेक इसी के अंदर होती है, तो बहुत सारे इनपुट लाइनें होती हैं, तो वो चेक करना ज़रूरी है कि कुछ टूटा वूटा तो नहीं है। एक यहाँ पे कुछ निकला हुआ लग रहा है, तो चेक कर ले रहे हैं ये कुछ निकला तो नहीं है, ठीक है। इसको भी चेक कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे ये कंपोनेंट लगा हुआ है, देखो मैच करो दोनों को। यहाँ पर ये देखो निकला हुआ है और यहाँ पर ये लगा हुआ है, देखो सेम यही है, बोर्ड घुमा हुआ है। ये वाला यहाँ पे नहीं है और ये यहाँ पे लगा हुआ है, ठीक है, और दोनों साइड GR आ रहा है, तो इसका मतलब ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। तो चलो चेक कर लेते हैं फटाफट। हो सकता है, बिल्कुल इम्पोर्टेंट हो सकता है, समझ रहे हैं, ये बिल्कुल इम्पोर्टेंट और ख़ास हो सकता है। तो इसको फटाफट लगाते हैं, फिर आगे देखते हैं क्या कंडीशन बनती है क्या नहीं बनती है। नहीं, जंपर नहीं कर सकते इसको,
अब इसको लगा लेते हैं और फिर चेक करते हैं कि इस पे क्या मिल रहा है, क्या नहीं मिल रहा है, क्या कंडीशन है। एक कैपेसिटर लगा दिया है दूसरे बोर्ड से निकाल के, ठीक है। यहाँ पे ये वाला जो निकला हुआ था, तो इसके इस साइड पे भी जीआर मिल रहा है और इस साइड पे भी जीआर मिल रहा है। तो चलो यार अब चेक करते हैं एक बार फिर से, और इस कैप पे भी चेक करते हैं क्या वोल्टेज आ रहा है, क्या है। तो चलिए चेक कर लेते हैं। तो देखिए फ़ोन हमारा हो गया। आवाज़ आ रही है, देखिए आवाज़ आ रही है स्पीकर की, हो गया, ठीक है। ज़रा दिखा दो, ये लाइव चल रहा है, देखो सब स्टूडेंट बैठे हुए हैं, ज़रा दिखाओ, बैठे हुए हैं सारे लोग, दिखाओ। देखो यहाँ पे सारे स्टूडेंट बैठे हुए हैं, ठीक है। इनके सामने ये चल रहा है, कोई ऐसा मामला नहीं है, ठीक है। सारा का सारा आपने देखा है क्या है, ये स्पीकर क्या है, सही से वर्क कर रहा है। तो यही कारण था कि सब कुछ होने के बाद भी क्या है। तो विनोद आपका ये फ़ोन था अभी कम्प्लीटली ओके हो गया, आपके सामने रिपेयर किया है, यहीं बैठे थे आप स्टूडेंट, यहीं बैठे थे, सब स्टेप बाय स्टेप फॉल्ट फाइंडिंग की है, कोई कटिंग कोई कुछ तो नहीं किया है। लोग कहते हैं ना कि हम कैसे मान लें कि भाई आपका वीडियो फर्जी नहीं है कि नहीं, ऐसा नहीं है कि वैसा नहीं है। देखो भाई हमारा काम आपको नॉलेज देना है। अरे ये स्टूडेंट जो 20-20 हज़ार रुपये बेचारे खर्च करके यहाँ पे आए सीखने के लिए, आपको यूट्यूब में फ्री में दिखाया जा रहा है, और ऐसी डीपली नॉलेज आपको MNZ से ही मिल सकती है, समझ रहे हैं। इतना डीपली प्रैक्टिकल के साथ हमने फ़ोन आपको रिपेयर करके बताया है। तो विनोद खुश हैं? तो जो आपको देख रहे हैं क्या कहना चाहेंगे, MNZ में आना चाहिए? बिल्कुल आना चाहिए, ठीक है। तो लीजिए आपका फ़ोन ये बन गया है। तो आपसे हम कहना चाहेंगे कि न्यू बैच स्टार्ट होने वाला है, बस 2 दिन बचे हुए हैं, ज़्यादा समय अब है नहीं। तो अभी हमसे कांटेक्ट कीजिएगा और अपनी सीट अभी बुक कराइएगा, और एडवांस मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स 100% गारंटी के साथ कंप्लीट कीजिएगा, लाइफ टाइम सपोर्ट के साथ।